देखो, राष्ट्रीय राइफल्स वालों की हथेलियों में वैसी खुजली हो रही है, ठीक है? वो आराम कर रहे हैं, क्यों उनको छेड़ रहे हो? मैं टीआरएफ वालों से बोल रहा हूं, क्यों छेड़ रहे हो आरआर वालों को यार? फिर क्या होगा कि मिलिट्री इंटेलिजेंस वाले तुम्हारी फोटोग्राफ आरआर को भेजेंगे। हर राष्ट्रीय राइफल्स वाले के स्मार्टफोन पे तुम्हारी फोटो आएगी, तुम्हारी लेटेस्ट लोकेशन आएगी, ये तुम्हें ढूंढना शुरू कर देंगे। ये ना खाते, ना पीते, ना सोते, ना आराम करते, ना कुछ। ये सिर्फ तुम्हारे